whooping कॉफ, जो कि परतुसिस भी कहा जाता है, एक संक्रामक बीमारी है जो बोर्डेटेल्ला परतुसिस बैक्टीरिया के कारण होती है। यह बीमारी हवा के जरिए फैलती है और खासकर बच्चों को प्रभावित करती है। लक्षण: खांसी, कोल्ड लाइक सिम्टम्स, वॉमिटिंग, थ्रोट इन्फेक्शन, ब्रीदिंग इश्यूज। whooping कॉफ का समय के साथ भीतर होने वाला कोर्स होता है। शुरुआती लक्षण सर्दी जुकाम जैसे होते हैं, लेकिन कुछ हफ्ते के बाद खांसी तेज होती है और डिस्टिंक्टिव whooping साउंड के साथ आती है। ट्रांसमिशन: whooping कॉफ संक्रमित व्यक्ति के स्नीजिंग या कॉफिंग के दौरान हवा में छोड़ गए ड्रॉपलेट्स के जरिए दूसरे व्यक्ति तक पहुंचता है। अगर ऐसे ही बीमारियों के बारे में जानना चाहते हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।